जय बाबा की भाइयों। आज मैं आपको एक कॉमन सी प्रॉब्लम दिखाऊंगा। सिंगल डोर फ्रिज में ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन होती है, जिसमें कि फ्रिज में बर्फ़ ही बर्फ़ जम जाती है, भले ही आप स्लो पे भी चला रहे हो उसके बावजूद भी। इसका सॉल्यूशन सिर्फ एक ही है। ये जो नीले वाला बटन होता है, जस्ट इसको प्रेस कर दो। इसको प्रेस करके, और जैसे अभी मानसून सीजन है, मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, तो इसको 2 या 3 नंबर पे रखो। थोड़ी ही देर बाद आप देखोगे बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, सारी बर्फ़ पिघल जाएगी और एक्सेस पानी बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, इस पे लिखा भी हुआ है ऑलरेडी। जानकारी कैसी लगी ज़रूर शेयर करें। जय बाबा की भाइयों।